ਚੰਡੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ 2014 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੁਪਨਾ ਮੋਦੀ ਨੇ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀਗਾ ਆਪਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਇਆ? ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਅੱਗੇ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਪਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗਲਤੀ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਮਰੀ ਗਈ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਆਖਰ ਦੇਸ਼ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਕੀ ਉਹ ਅੰਬਾਨੀ ਅਡਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਕੀ ਉਹ ਮੋਦੀ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਦੇਸ਼ ਤਾਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਜਨਤਾ ਵਾਸਤੇ। ਚੰਦ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਪੂੰਜੀ ਹੜੱਪ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਮਦਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੀ 2160 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 10,000 ਕਿੱਲੇ ਇੱਕ ਦਿਨ 'ਚ ਮੁੱਲ ਲੈ ਸਕਦਾ। ਹੰਡਾ ਰਹੇ ਨੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ, ਫੂਕ ਰਹੇ ਨੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ। ਉਹਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਕੋਲ ਮੋਬਾਈਲ ਹੈ 315 ਕਰੋੜ ਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਕਾਨ ਬਣਾਇਆ 9,000 ਕਰੋੜ ਦਾ। ਉਹਦੀ ਬੇਟੀ ਪੂਜਾ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 280 ਕਰੋੜ 'ਚ। ਹੈ ਪੈਸਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਗਰੀਬਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਇੱਕਦਮ ਟਾਲਿਆਂ 'ਚ ਬੰਦ ਕਰਤੇ, ਉਹ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮਜ਼ਦੂਰ, ਉਹ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਗਏ, ਸਾਰੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰਤੀਆਂ, ਡੰਡੇ ਮਾਰੇ, ਜਾਂਦੇ ਪੈਦਲ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਡੰਡੇ ਮਾਰੇ। ਉਹ ਮਰਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰੋਗੇ, ਸਵਾਰੀ ਭੇਜ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਭੇਜ ਸਕਦੇ, ਪੈਦਲ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਡੰਡੇ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਜਨਤਾ ਕਿਹੜੀ ਕੈਟਾਗਰੀ 'ਚ ਹੈ? ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਬਣ ਕੀ ਰਿਹਾ। ਇੱਥੇ ਫੁੱਕਣ ਦੇ ਵੀ ਪੈਸੇ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਰ ਗਿਆ ਹੈ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਚਿਆ, ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਫੁੱਕਣ ਦੇ ਵੀ ਪੈਸੇ 12,000 ਰੁਪਏ 'ਚ ਫੁੱਕੇਗਾ, ਜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਫੁੱਕਣਾ ਫਿਰ 50,000 ਦੇ ਦਿਓ। ਚੰਡੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਬੇਬਾਕ ਹੋ ਕਿ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਆ ਮੂੰਹ ਤੇ ਕਹਿਣੀ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸਰ? ਐਕਚੁਅਲੀ ਡਰ ਕਾਹਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਡਰ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਡਰ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜੇਲ੍ਹਦਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ। ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ ਜੇਲ੍ਹ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਮਤਲਬ 20-30-40 ਵਾਰੀ ਕੱਟ ਆਇਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਸੋਨ ਸਹੋਤਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਏਵਨ ਪੰਜਾਬੀ TV। ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ 26 ਮਈ ਹੈ ਔਰ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚਾ ਵੱਲੋਂ ਬਾਕਾਇਦਾ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅੱਜ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਕੌਲ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਕੌਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ। ਜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਿਰਕਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਦੋਸਤੋ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾਮ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਨਾਮ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਰਿਸਪੈਕਟਡ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੰਡੂਨੀ ਜੀ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰੌਸ਼ਨੀ ਦੇ ਸਦਕਾ ਪੂਰੇ ਕਿਸਾਨੀ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਚ ਰੌਸ਼ਨੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਦੇ ਸਦਕਾ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਸ਼ ਔਰ ਜਨੂੰਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਰੇਆਮ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਏਵਨ ਪੰਜਾਬੀ ਚੈਨਲ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੰਡੂਨੀ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲਬਾਤ ਲਈ ਬਿਲਕੁਲ ਤਿਆਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ਹਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਹੈ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦਾ ਉੱਤਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਚੰਡੂਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਵਸ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰਿਹਾ ਸਰ? ਦੇਖੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਿੰਬੋਲਿਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੀ 6 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਨਾਂ ਦੀ ਤੇ ਮਰੀ ਗਈ ਹੈ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖੋ, 2 ਡਿਗਰੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 80-80 ਸਾਲ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਰਾਤਾਂ ਕੱਟੀਆਂ, 45 ਡਿਗਰੀ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 80-80 ਸਾਲ ਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬਾਹਰ ਪਏ ਨੇ, ਬਰਸਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਤੋਂ ਪਾਣੀ ਟੁੱਪਕ ਰਿਹਾ, ਥੱਲਿਓਂ ਗਿੱਲਾ ਹੈ, ਬੁੱਕਲ ਮਾਰੇ ਕਿਤੇ ਕੋਨੇ 'ਚ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਬਹਿ ਕੇ ਕੱਟੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਨਿਰਦਈ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਦਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਪਸੀਜਿਆ, ਇਹਦਾ ਮਨ ਨਹੀਂ ਪਸੀਜਿਆ, ਮਤਲਬ ਜਿਵੇਂ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਮਰ ਚੁੱਕੀ ਹੋਏ, ਉਹ ਹਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਰੋਸ ਹੈ ਬਈ ਲੋਕਤੰਤਰ ਸੀ, ਜਿਸ ਲੋਕਤੰਤਰ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਹੋਈਆਂ, ਉਹ ਆਖਰ ਦੇਸ਼ ਕਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਕੀ ਉਹ ਅੰਬਾਨੀ ਅਡਾਨੀ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਕੀ ਉਹ ਮੋਦੀ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਕਾਂਗਰਸ ਵਾਸਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ? ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਜਨਤਾ ਵਾਸਤੇ। ਜਨਤਾ ਦਾ ਹਾਲ ਤਾਂ ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਸਾਡੇ
107 देशों चों 102 स्थान पर साडा देश भुखमरी च खड़ा है। अज साडा देश 2014 की जिहड़ी राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण की रिपोर्ट आई है 45% बच्चे 45% बच्चे हिंदुस्तान के कुपोषण का शिकार है, यानी उन्होंने खुराक नहीं मिली, अपनी उम्र तो वजन घट है, अपनी उम्र तो बढ़वार घट है। उस देश दे विच एक बंदे कोल एक परिवार की आमदन, लॉकडाउन जिदा का शुरू होया, लॉकडाउन जो लोगों की आमदन गई, लोग डुब गए, लोग भुखरण मर गए, बीमारी नाल मर गए, पर एक परिवार की आमदन 73% वधी जांदी। आखिर किवें ये न्याय है या एक साइयत है? चंद लोगों को लोग जड़े ने देश की पूंजी हेड़ा परे ने, एक बंदे की आमदन जड़ी है एक दिन की 2160 करोड़ रुपये, पंजाब दे विच 10,000 किले एक दिन च मुल लै सकदा है। हंडारे ने पैसे नूं फूक रहे ने पैसे नूं, उहदी घरवाली कोल मोबाइल है 315 करोड़ का, उन्होंने मकान बनाया 9,000 करोड़ का, उहदी बेटी पूजा वास्ते तैयार होंदी है 280 करोड़ च, है पैसा है पर उन्हें गरीबों वास्ते नहीं है। उन्हें गरीबों वास्ते इतों तक है लॉकडाउन के जो मजदूर एकदम टालिया च बंद करते, वो बेरोजगार मजदूर, वो भुखे मरदे मजदूर अपने घर गए, सारिया सवारियां बंद करती, डंडे मारे जाते पैदल जाते भी डंडे मारे, वो मर जो तुम की करोगे, सवारी भेज के तुम उन्होंने घर तक नहीं भेज सकते, पैदल जा रहे हैं तुम डंडे मार रहे हो, लोग रेलवे लाइना से जिते एडे वे वे बट्टे पे ने उन्होंने बट्टिया के उत्ते सफर करके जा रहे हैं, भुखे ते आए। साढ़े 300-400 लाशा गिरिया उन्होंने रस्ते जंदिया दियाँ, बच्चों की लाशा मोढ़िया तो रखी खड़े ने, की पोजीशन है इस देश की? उन्होंने वास्ते केवल सवारी नहीं है, केवल कोई इलाज बीमार का नहीं है, इतने हाल की करके रखता देश का। चंडूनी साहब की लगता है कि 2014 के सुपना मोदी ने दिखाया सगा, आपां लोगों ने बहुत बड़ी जिंदगी की गलती की है कि उसनु देश का प्रधानमंत्री बनाया? मेरा ख्याल है अगे तो पता नहीं की होना है, पर अज तक की सब तो वड्डी गलती है, अज तक का जिहड़ा सब तो निकम्मा, सब तो कठोर दिल, सब तो अनर्थी प्रधानमंत्री देश नु मिले है, जिदे दिल च कोई दया नहीं है, जिदे दिल च कोई धर्म नहीं है। 500 के करीब शहादतां हुण तक जे आपां लाया जावे अलग अलग बॉर्डर ते हो चुकियां ने, पर एक शब्द तक नहीं मोदी ने बोलिया, एक शब्द भी उन्हां शहादतां बारे। मैं कहना यही तो अंतर है इस देश दे विच, इत्थे मौत मौत दे विच भी अंतर है, इत्थे जिंदगी जिंदगी दे विच भी अंतर है। एक मर गया सी, उह किहड़ा किहड़ा मर गया सी, फांसी फुंसी खा के 2 महीने पिटे आ मीडिया ने भी, बिल्कुल सुशांत उहदे पिछे देश सुन्ना हो गया, इत्थे जिहड़े 500 मर गए मां दे पुत नहीं सी, एक फुट्टा शब्द सरकार दे मुँह तो नहीं निकलिया। मैं कहना ये जनता किहड़ी कैटागरी च है, मैं तो यही नहीं समझ आती, देश का बन की रहा है, इतने फुकन के भी पैसे, वो बंदा मर गया है हूँ तो कुछ नहीं बचिया, गरीब आदमी है, फुकन के भी पैसे 12,000 रुपये च फुकेगा, जे पहला फुकना फिर 50,000 दे दो, तो 12,000 गंगा दे चला सब बहारे ने। चंडूनी साहब अज किस तरह के हालात ने बॉर्डर से? वैसे तो असं बहुत कवर कर चुके हैं तकरीबन उतों, हर रोज़ कुछ ना कुछ असं नुमाइंदियों लईदा लाइव में भी, अज के हालात किस तरह के ने? कि नौजवान पीढ़ी के उत्साह वध्या है जां किते ना किते प्रश्न चिन्ह लगा है? नहीं, उत्साह तो बिल्कुल वध्या है, उत्साह कोई नहीं घटिया, कोई नहीं घटिया बिल्कुल। मैं तुहानूं सैंपल दिखा दिया, तुहानूं उदाहरण दिखा दिया, तुहानूं वीडियो मैं दिखा सकना। 23 तरीक नूं असीं कुरुक्षेत्र तो जथा लेके ना सॉरी करनाल तो जथा लेके गए जी, सानूं उम्मीद नहीं सी 2,000 गड्डी होगी, क्या बात है, 2,000 गड्डी होगी, वह जोश सी लोगों के विच, जिवें बिल्कुल कितने मतलब कि आप बड़े उत्साह उत्साह जा रहे, मतलब जिमें कि त्यौहार पर जा रहे हो, जिमें किसी मेले पर जा रहे हो, इस तरह लोग नारे लाते जोश के गए ने, 2,000 गड्डी होगी। चंडूनी साहब तुम बड़े बेबाक हो, माशाला बड़ी उस अकाल पुरख की थोड़े तो दया है, बख्शिश है कि जो तुम गल कहनी मूँह तो कहनी, डर नहीं लगता सर?
एक्चुअली डर कादा हुंदा है? डर दो चीज़ां दा हुंदा है, एक तो दुनिया दे विच जिहड़ा इत्थे डर है ना वो वध तो वध जेलदा है सरकार कोल ते, सरकार कोल जेल तो उत्ते कोई सज़ा नहीं है, तो उह मते मैं 20-30-40 वारी कट आया ते उत्थे मेरा ले जाके करनगे की उत्थे जाके सगो रेस्ट मिलदा है आ जिहड़ी इत्थे खोपड़ी खराब हुंदी है ना इस तो उत्थे जाके शांति मिलदी है जी जेल च मैनू ले जाण ते। दूजी चीज़ है मौत जी, ओ मौत ते जन्म ये उस मालक ने अपने हाथ च रखे है, ये इन्हां दे हाथ च है नहीं जी। फिर ये कर की सकदे ने जी, मौत दा डर हुंदा ना बंदे नूं जी, बिल्कुल ओ इन्हां दे हाथ च है ही नहीं, जिद्दन मेरी जानी है रोक नहीं सकदे, जे मेरे साह जे लिखे ने मैनूं मार नहीं सकदे, उस मालक दे हाथ है। चंडूनी साहब अज कितनियां जथेबंदियां ने, मैं ये सैकंड लास्ट क्वेश्चन है, अज कितनियां जथेबंदियां ने जो केंद्र सरकार का शांतमई तरीके नाल पिट स्यापा कर रही ने? देखो जथेबंदियां दे की कहिए, पर अज तुसी मोटे तौर पर यह मनो कि देश का आम नागरिक केवल किसान नहीं जी, जी। देश का आम नागरिक जिहड़ा है वो इस अंदोलन के पक्ष के विच है, ये आर्थिक आज़ादी लड़ाई दी लड़ाई बन चुकी है, शुरू बेशक उन्ना तो होया है, पर अज जिहड़े हालात तो गुजर रहे हैं अज लोग सारे ये महसूस करते हैं भी ये आर्थिक आज़ादी की दूजी लड़ाई है, तो आर्थिक आज़ादी की लड़ाई दूजी आज़ादी नालों वड्डी लड़ाई है। क्यों? क्योंकि उहदे च राज अंग्रेज का आ गया, मैं तो फिर भी हल चला के रोटी खानी, राज हिंदुस्तानी दा आ गया मैं फिर भी हल चला के रोटी खानी, राज मेरे पिंड दा ही आ गया मैं फिर भी हल चला के रोटी खानी। बहुत अच्छा। पर जे कोई राजा मेरा हल भी खोले, मेरी जमीन भी खोले, वो फिर भावें मेरे पिंड दा होए मैं की करना उहदा, फिर तो मेरा दुश्मन ही होया ना। तो इस करके ये जिहड़ी लड़ाई है ये आज़ादी की लड़ाई तो वड्डी लड़ाई है, तो मैं तो बेनती ये करदा दुनिया नूं कि छड्डो यार बाकी काम, एडो वड्डा धर्म युद्ध नहीं हो सकता, जे किसी ने कोई धर्म का काम करना है ना वो इस अंदोलन दे विच आ जाए। जांदे जांदे एक प्रश्न होर चंडूनी साहब, इस अंदोलन नूं खेरू खेरू करन विच बड़े तरह के केसिस का इस्तेमाल किया गया, बहुत सारे जथेबंदियों के नुमाइंदियों के उपर FIR भी की गई, मतलब कितने ना कितने ओदे विच भी असफल महसूस कर रही है जिन्ने भी हुण तक हथकंडे अपनाए ने केंद्र सरकार ने अपनी पावर के जरिए उन्हां विच असफलता ही मिली है, लेकिन इत्थों समझ नहीं लेना चाहिए कि इन्हां दे उपर अकाल पुरख की बड़ी दया है? देखो जितों तक मुकदमे का सवाल है, मुकदमे तो मेरे उत्ते 40-45 बनाते इन्होंने, मैनू भी नहीं गिनती किन्ने हो गए, तो 307 दे मतलब जे उन्हां सारे च सज़ा हो जाए मेरे ख्याल 7 जन्म नहीं मेरे तो कटदी, इन्ने बनाते तो चलो वो तो वक्री गल है, पर इन्होंने बड़े हथकंडे अपनाए, हिंदू सिख कराना चाहे, खालिस्तानी बनाना चाहे, SYL दे नाँ तो इन्होंने मुद्दा चकना चाहे, इन्होंने जाट नॉन जाट करना चाहे, इन्होंने सिख हिंदू करना चाहे, पर खरे की षडयंत्र रचे, पर सारे मुद्दे फेल होए ना। क्यों? क्योंकि ये अंदोलन असी नहीं चला रहे, बहुत अच्छा, ये अंदोलन मालक चला रहा है। क्यों चला रहा है वो मालक? क्यों चला रहा है वो मालक? इस करके चला रहा है कि रोटी जड़ी दिंदा है वो मालक दिंदा है, बंदे नूं नहीं सारी सृष्टि नूं, बंदे दे ते हाथ पैर है, बंदे कोल ते जमीन है, बंदा ते स्टॉक कर लैंदा है, जिहड़ा चिड़ी जनौर ने ना उन्हां कोल ते हाथ पैर भी नहीं पर मालक उन्होंने भी दिंदा है। दोस्तों मेरे नाल सरदार गुरनाम सिंह चंडूनी जी जुड़े ने, और माशाल्लाह हर रोज़ असी इन्हां नूं टीवी ते वेखते हैं, और अज मैं अपने आप को बड़ा खुश नसीब समझदा कि उस परसनैलिटी के नाल मैं गलबात कर रहा, लेकिन इन्होंने एक ही गलबात की है और जो आप निचोड़ कढ़ीए तो ये अंदोलन असी नहीं बल्कि खुद अकाल पुरख चला रहा है। चंडूनी साहब तुसीं एवन पंजाबी टीवी नाल गलबात की, तुहाडा बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। तो दोस्तों तुहानू साडा इह प्रोग्राम किस तरह लगा फीडबैक जरूर देनी, प्रोग्राम दे अंत विच तुसी जुड़े रहो एवन पंजाबी टीवी दे नाल, मैनू ते साडे बहुत ही रिस्पैक्टेड गैसट सरदार गुरनाम सिंह चंडूनी जी नू दिओ इजाजत, सत श्री अकाल। फ्री लीफ आयुर्वैदिक ऑयल
125 बीमारियां दा संपूर्ण इलाज जिमें गठिया सर्वाइकल माइग्रेन अते शरीर विच किसी भी किस्म की दर्द क्यों ना हुंदी होवे इत्थों तक कि ब्लॉकेज दे नाल बनिया कई बीमारियां दा इको एक इलाज है फ्री रिलीफ आयुर्वैदिक ऑयल यानी कि 125 बीमारियां दा संपूर्ण इलाज फ्री रिलीफ विजिलैक्स वेट लूज मोटापे तो परेशान होने की जरूरत नहीं वजन घटाओ ते खुश हो जाओ फ्री रिलीफ पावर मर्दाना कमजोरी नू खत्म करता है ते नरक भरी जिंदगी विच लियांदा है रौनक फ्री रिलीफ पावर कब्ज़ तो परेशान होने की हुण जरूरत नहीं है कब्ज़ तो छुटकारा पाउण लई आ गया कब्ज़ हर चूरन नू अपनाओ ते कब्ज़ तो छुटकारा पाओ हुण तक लखां मरीज ले चुके ने फायदा वधेरे जानकारी लई तुसी संपर्क कर सकते हो 9478484087 नंबर एक बार फिर तुसी नोट कर सकते हो 9478484087